अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में मुहर्रम की मजलिस के हवाले से पोस्ट लाई हूँ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे शराली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहल व लुग़दतु मिन लिसानी अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम

वाल तय्यबीन ताहरीन अल्लाजीना ज़हल्लहुमरसा व तिर तला मोहम्मद व आल मोहम्मद अल्ला मोहम्मद व आल मोहम्मद ला सल अला मोहम्मद व आल मोहम्मद वाजुलफ़राज अभी रजब के महीने में ख़त्म होने में एक हफ़्ता बाकी था कि आमिर शाम दुनिया से कूच कर गए और उन्होंने जाने से पहले यजीद की बैत नवे फ़ीसद माशरे से ले ली थी लेकिन जो माशरे के कलीद थे जो माशरे के रखवाले थे उन तक उसका हाथ नहीं पहुंच सका था चुनाच अब सवाल ये पैदा हुआ कि कैसे बैत ली जाए यज़ीद की चुनाच उसी वक्त भेजा गया कासिद मदीने और कासिद ने आके अपना मुद्दा बयान किया वलीद के दरबार में वलीद ने इमाम हुसैन के पास भेजा कासिद को तो इमाम हुसैन आसमाम मस्जिद नबूवी में बाद नमाज इशा ताकि बाद में मसरूफ़ थे आपने कहा चलो मैं अभी आता हूँ लेकिन कासिद फिर फ़ौर आ गया फिर आपने कहा कि तुम चलो मैं आता हूँ फिर वो वह दोबार सहबारा वापस आ गया चनानचे मौला हुसैन उठे और बैतुशरफ तशरीफ़ ले गए और बीबी जैनब से कहा मेरा अमामा ला दो बीबी जैनब मुतफ़िर हो गई आपने पूछा क्या माजरा है में इमाम हुसैन आसमाम ने बताया कि दरबार मदीना में तलब तलबी हुई है उनकी चुनानचे फ़ौर ही जवाना ने बनी हाशिम को भी जनाब जैनब ने तैयार किया और सूरत के साथ सब ने अपनी तलवारें हमायल की अपनी कमर में और इमाम हुसैन आसमाम को अपनी मैयत में ले चले जब दरबार आ गया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जवाना ने बनी हाशिम को कहा कि तुम बाहर ठहरो मैं मेरी आवाज़ जब दरबार में बुलंद हो तो अंदर आ जाना आप दरबार में जब गए तशरीफ ले गए तो वहाँ पर सबसे पहला सवाल बैत का हुआ यजीद की बैत का आपने कहा कि दिन के टाइम पर पहले वफात को डिक्लेयर करो और उसके बाद बैत का सवाल करना यह रात का वक्त है जो जिसकी कोई वो नहीं है कोई दलील नहीं बनती है रात के वक्त बैत के उसकी जब इमाम हुसैन वापस आने लगे तो मरवान जो दरबार में बैठा था उसने चीख के कहा वलीद क्या करता है अगर इस वक्त निकल गए हाथ से हुसैन तो फिर हाथ नहीं आएंगे सर काटना है तो यह सर काट के यजीद को भेजना है बस इमाम हुसैन आसमाम की आवाज़ बुलंद हुई और आपने फरमाया है को, कोई जो मेरा मेरे ऊपर हमला करने की जरूरत करे और इसी दौरान ने बनी हाशिम आवाज़ सुनते ही दरबार के अंदर आ गए इमाम हुसैन आसमाम ने कहा तलवारें निकालने की ज़रूरत नहीं है हम लड़ने नहीं आए हैं और आप जवाना बनी हाशिम के हमराही में बैतुशरफ वापस तशरीफ़ ले आए आपने बत वापस आ आके जनाब अब्बास सलाम से फ़रमाया अब्बास कूच की तैयारी करो चुनानचे चालीस बनो हाशिम के घराने के लोग मदीने के तैयार हुए लेकिन बीबी सगरा से किसी ने नहीं कहा कि तुम भी हमारे साथ चलो बीबी सगरा को बुखार था ब रवादे और इमाम हुसैन आसम डेहड़ी पर तशरीफ़ रखते थे कुर्सी पर और काफ़िले वालों के सवार होने की निगरानी कर रहे थे और बीबी सगरा अपने हुजरे में ख़ामोशी से रो रही थी अब सवार होने का वक्त जब आया तो बीबी सगरा के पास सब आने लगे सलाम रुखसत के लिए लेकिन बीबी सोरा ने किसी को भी जवाब नहीं दिया सबसे आखिर में जब बीबी जैनब सलामल ला तशरीफ़ लाई तो आपने फरमाया बीबी सोरा ने उनसे कहा कि फूफी अम्मी बाबा जान किसी की बात आपकी बात कभी नहीं टालते हैं आप मेरी सिफारिश कीजिए तो बाबा जान मुझे काफ़िले के साथ ले चलेंगे अब बीबी जैनब सलामल ने बीबी सगरा का हाथ थामा और आहिस्ता आहिस्ता लेके चली इमाम हुसैन के पास इमाम हुसैन सलाम ने जो देखा कि बीबी जैनब जनाब सगरा का हाथ थाम के चली आ रही हैं तो आपने वहीं से कहा जैनब सगरा को मेरे पास नहीं लाना वहीं ठहर जाओ और बीबी सगरा रोती हुई वापस अपने हुजरे में चली गईं और काफला सवार होके रवाना हो गया रवायत है कि बीबी सगरा और इमाम हुसैन सलाम के दरमियान और काफ़ले वालों के दरमियान एक सफ़ेद कबूतर था जो कि कासिद का काम करता था रोज़ाना वो ख़त ले जाता था और ख़त ले के आता था और बीबी सगरा सलाम्ल को काफ़ले की तमाम सूरत हाल मालूम होती थी लेकिन जब दस मुहर्रम आई तो उस वक्त बीबी उम सलमा जब रोने लगी शीशी में मौजूद मिट्टी सुर्ख हो गई जैसा कि जनाब रसूल ख़ुदा ने फरमाया था सल्लल्लाहु सल्ह वसल्लम, बीबी उम सलमा से फ़रमाया था कि जब ये मिट्टी सुर्ख हो जाए तो समझ लेना मेरा हुसैन शहीद कर दिया गया चुनाचे मिट्टी जब सुरख हुई तो बीबी उम्मे सलमा भी रोने लगी और जो बीबियाँ रुक गई थीं जैसे बीबी उम्मे बीबी बनीन रुक गई थी जर जर जनाब सगर सलाम अलैहा की देखभाल के लिए गिरिया होने लगा बीवी सगरा भी गिरिया करने लगी और फिर बीबी सगरा दालान में आके बैठ गई फिर कबूतर आया सफेद रंग का वही कबूतर जो कासिद था बीबी सुग्रा के सामने आके बैठा उसने अपने अपना सर झुकाया अपने पर झुकाए और झुके हुए परों में से सुर्ख रंग की खून की बूंदे टपकी उसने फिर पर पर फड़फड़ाए फिर खून टपका और उसके बाद फिर वो सर झुका